अस्सलाम वालेकुम गाइस। इस ट्यूटोरियल में हम जो है रिव्यू करने वाले ये सन सिटी के नाम से आप लोग इस हीटर को देख सकते हैं। ये बिल्कुल अभी लेटेस्ट मार्केट में आया है, तो इसके बारे में हम जो है देखते हैं इसकी प्राइस वगैरह क्या है, इसका रिजल्ट कैसा है, इसको सब कुछ इसका देखते हैं। तो देखने में तो ये बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ से इसके आप आग वगैरह यहाँ से ताप सकते हैं, और यहाँ से कोई चीज़ आपने गर्म करनी है तो आप लोग ऊपर से गर्म कर सकते हैं। ये भी इसका बॉक्स जो है बिल्कुल नॉर्मल ही है, कोई ख़ास चीज़ नहीं है। इसके अलावा इसके साथ ये इसको उठाकर कहीं ले जाने के लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और साइड पे इसके ये आप लोग इसकी बैक साइड पे देखेंगे तो यहाँ से गैस पाइपलाइन आप लोग इसको अटैच कर सकते हैं। बाकी इसके अंदर कुछ भी नहीं, खास चीज़ें नहीं है। तो यहाँ इसके दो आपको बटन देखने को मिल रहे हैं, जहाँ आप लोग देख सकते हैं। ये जस्ट दो बटन आपको देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ से गैस को ऑन ऑफ या कम या ज़्यादा आप लोग कर सकते हैं। ये सिर्फ इसी पर्पज़ के लिए इसको यूज़ किया जाता है। ये जो आपको दोनों नज़र आ रहे हैं, ये आप लोग यहाँ देखेंगे, ये आप लोग देख सकते हैं। आपको अभी वाज़े नज़र आ रहे होंगे। ये आप ऊपर से कोई भी चीज़ मैं आपको फिर बता रहा हूँ, यहाँ से गर्म कर सकते हैं। और बाकी ये इसका अब रिज़ल्ट कैसा, वो तो ज़ाहिर सी बात है, यूज़ करके हमें पता चलेगा। इसको अभी यूज़ भी करते हैं, फिर इसको चेक करते हैं। देखने को तो बहुत ही खूबसूरत लुक है, अभी लेटेस्ट डिज़ाइन है। तो इसकी प्राइस तकरीबन आपको 1000 से 1500 के दरमियान में मिल जाए, तकरीबन 1200 का आपको मिल ही जाएगा। तो कुछ कम या ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि ये शॉप पे डिपेंड करता है कि, इसलिए आप ये ना कहेंगे। और दूसरा एक इसकी प्राइस चीज़ों की थोड़ी बहुत कम ज़्यादा होती रहती है, इसलिए मैंने आपको 1000 से 1500 के दरमियान में बता दी इसकी प्राइस है। आप लोग इसको परचेज़ कर सकते हैं। तो इसका रिज़ल्ट कैसा है वो तो हम देखेंगे, लेकिन मैं आपको एक बार बता रहा हूँ कि बहुत ही देखने में तो ये खूबसूरत है। छोटा सा, इतना कोई बड़ा भी नहीं है, लेटेस्ट डिज़ाइन है, बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है इसका। तो अभी इसको गैस जो है गैस अभी ऑन करते हैं। अभी आपको लोगों ने इसकी सारी सेटिंग वगैरह हमने कर दी है, जो पाइप है वो भी बैक पे लगा दी है। और गैस को ऑन करते हैं, फिर इसको चेक करते हैं इसका प्रेशर कैसा है, इसकी हीट कितनी है, कैसे ये यूज़ करने में। मेन चीज़ तो हमारी वही पर्पज़ है, हमें खूबसूरती से खूबसूरत भी होनी चाहिए चीज़, लेकिन उसके साथ साथ जो मेन पर्पज़ है वो भी हमें जो है देखना होगा कि इसका क्या हिसाब है। तो आप लोग फिर इसको एक बार देख सकते हैं। ये सन सिटी के नाम से लेटेस्ट अभी ये मार्केट में आया है। पहले इस तरह का कोई भी नहीं था। पहले ओल्ड जो मैं वो आप लोगों ने देखे होंगे वही हीटर यूज़ हो रहे थे, लेकिन ये लेटेस्ट बहुत ही खूबसूरत बनाया गया इसको। तो देखते हैं इसका अभी रिज़ल्ट भी कैसा है। तो आप लोग यहाँ इसका देख सकते हैं, कोई ख़ास रिज़ल्ट तो नहीं है, बस इस मैंने आपको जो पहले बताया था देखने में बहुत खूबसूरत है। बाकी आप लोग यहाँ इसको देख, दूसरा भी मैं आपको चेक करवाता हूँ अभी इंजन चलाकर। तो यहाँ देखें, इतना ख़ास नहीं है, बस नॉर्मली अगर 2-4 लोग कोई नॉर्मल सी चीज़ आपने गर्म करनी है तो इसके थ्रू आप लोग कर सकते हैं। तो बस ये गुजारा करता है। लेकिन यहाँ गैस जो है हमारे गाँव में बहुत तेज़ है, लेकिन उसकी निस्बत ये बिल्कुल ये स्लो है। तो अभी हम जो दूसरे वाला भी ऑन करते हैं, उसको भी देखते हैं। तो मैंने इसको भी ऑन कर दिया, तो इसका रिज़ल्ट अगर देखेंगे तो ये भी बिल्कुल नॉर्मल है। यहाँ थोड़ा सा बिल्कुल यहाँ जो हीट थोड़ी सी इधर यहाँ मेरे पास यहाँ आगे आ रही है। तो मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आपका कमरा जो है छोटा सा 2-4 लोगों के लिए है तो आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा, आपको इसको परचेज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जस्ट आपने देखा कि जैसे ये खूबसूरत, ये आपको मैंने जो कल भी जो पहले भी ये वीडियो में यही बताया। तो आप लोग यहाँ देखेंगे अगर भी ये हीट अप हो रहा है तो नॉर्मल साइज़ का रिज़ल्ट है, कोई ख़ास रिज़ल्ट नहीं है। अगर अकॉर्डिंग टू गैस अगर यहाँ देखेंगे तो बहुत अच्छी आ रही है, लेकिन उसके बावजूद इसका जो है ख़ास कोई रिज़ल्ट नहीं है। आप लोग यहाँ देखें, हीट इतनी तेज़ नहीं है, लेकिन 2-4 लोगों के लिए बेहतर है। अगर ज़्यादा लोगों के लिए बड़ा कमरा है, आपका रूम है, तो उसके लिए बिल्कुल भी ये यूज़ करने के काबिल नहीं है। तो जो ऊपर वाला था उसको मैंने फुल ओपन किया था, और इसको भी अभी फुल ओपन है। जितना इसको जो मतलब यूज़ कर सकते हैं हाई, उतना मैंने इसको किया हुआ है। बिल्कुल फुल ऑन है, थोड़ा सा कम और ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं, मतलब कि कम करना चाहिए इसको मज़ीद। अब इससे ज़्यादा हम इसको ओपन नहीं कर सकते, ज़्यादा हम इसको यूज़ नहीं कर सकते। जितना था ऐसे ही है। अभी इसको मैं कम करने की कोशिश करूँगा तो ये हो जाएगा, लेकिन इसको ज़्यादा करूँगा तो ये ज़्यादा नहीं होने वाला, क्योंकि फुल मैंने आपको जैसे कि बता दिया जितना इसको ऑन कर सकते थे मैंने इसको ऑन किया हुआ, और ये हमारे पास अब जो है वर्क कर रहा है। अगर आप समझ रही हैं वीडियो हर को लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए। इसके अलावा आप कोई सजेशन देना चाहते हैं और किसी भी चीज़ के बारे में रिव्यू जानना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए, ताकि जैसे ही हम कोई भी न्यू वीडियो अपलोड करें आपको फ़ौरन उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।